तो कौन से सब्जेक्ट में तुमको ताजमहल के बारे में पढ़ाया गया है? सब्जेक्ट बिहार और बिहार के लोग। बिहार और बिहार के लोग कोई सब्जेक्ट होता है क्या 9वीं क्लास में? 10वां तो तुम नहीं पास करने वाले हो, घूसे दे के पास करोगे। बिहार तथा बिहार के लोग, और उसमें ताजमहल, यूपी का ताजमहल के बारे में पढ़ाया जाता है, सही है ना? दिल्ली में ताजमहल है। दिल्ली में ताजमहल, ससुरा, वाह कमाल का लड़का है। ओह, अरे इसको भारत रत्न का टुकड़ा दीजिए, हो थोड़ा सा शिक्षा जगत में क्रांति लाएगा बच्चा, स्मार्ट क्लास में पढ़ के दिल्ली में ताजमहल बनाएगा और बिहार तथा बिहार के लोगों वाला किताब में पढ़ेगा ये। वाह बाबू, हो गया तुम्हारा।